तो मेरे जिगर के छल्लो, आज हम फिर से बात करने जा रहे हैं ट्रिगू भाई के बारे में। और इस बंदे का रोस्ट इतना बुरा है कि मुझे इसका रोस्ट देखकर रोना आ जाता है। इसके थंबनेल देखने आप या ओस्ट बीएफएक्स अरे उनके बीएफएक्स तेरे वीडियो से तो अच्छे हैं, लेकिन एक सेकेंड मेरी नज़र किस पर जा रही है भाई लोग। आई गेव स्टूडेंट नाम, ये कितना होता है कमेंट सेक्शन पे बता देना। ऑन ओमेगल पार्ट 2। अरे भाई थंबनेल तो औकात से ज्यादा मत लगाया कर। औकात मेरे